السلام علیکم. وعلیکم السلام. گڈ مارننگ ہے آپ کو. آپ کو بھی تم میرا ہمیشہ تو میں تمہاری کاپی کر رہی تھی تو میری میں آتی ہوگی. نہیں نہیں یہ کیا بات ہے دونوں کبھی کبھی گرین پہنیں گے تو ایک ساتھ پہننے کی گروپ ایک ساتھ. ہاں آج دونوں کالی بلی بنی ہے. پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کر رہی ہوں. معاف کر دو میں کسی کو سپورٹ نہیں کر رہی. میں اس وقت اپنے چینل کو سپورٹ کر رہی ہوں اس وقت. ہاں اور ہمارا کلر ہے بلو. اللہ کا شکر ہے فلموں بھی تم دیکھو گی اور تمہیں پتا چلے گا. یہ خاتون مجھے جو ان کے کام یہاں پر آ گئے تھے ان کی کچھ کلاسز آ گئی تھی ان کے سیشنز آ گئے تھے اور انہوں نے کام سے جاتا تھا وہاں کی ورک شاپ کا کیا ہوا بیٹے کچھ بھی نہیں ہوا بس. ہاں تھوڑی زیادہ امپورٹنٹ کام لگی. اچھا میں بات بتاؤں وہم کا کیا علاج ہے. وہم کا کیا علاج ہے. وہم کا کچھ علاج نہیں. کیوں علاج نہیں کیوں کہتے ہیں وہم کا. بس ریئلائزیشن از امپورٹنٹ. ریئلائزیشن ہے تو وہم نہیں ہوگا. ہاں اب دو چیزیں توہمات آ جاتی ہے وہم آ جاتا ہے دونوں ڈفرنٹ چیز ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. توہمات یہ ہوتی ہے کہ آپ کا بلیو ہے کسی پہ. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل آپ کا بلیو ہے کالی بلی اس کا کاٹے گی تو برا ہوگا. یہ سوا سوا میں نے ابھی بولا. ہاں یہ آپ کا توہمات ہے. یہ آپ کا بلیف ہے. ٹھیک ہے. وہم نہیں آپ کا بلیف ہوگا. یہ میرا بلیف ہوگا. یہ بلیف ہوگا. یہ توہمات ہے. اس کا آپ نے پوری زندگی گزار لوگ. آپ کے ساتھ کچھ برا ہوگا تو وہ کالی بلی کا قصور آپ کا نہیں. اٹس اے فیکٹ کہ جب بھی آپ کے سامنے سے کالی بلی گزرے گی آپ کا برا ہوگا. کیوں ہوگا میں بتاتی ہوں. اوکے. اب فار ایگزامپل نمبر 13. ٹھیک ہے. اب امریکہ یورپ میں کافی ایسی بلڈنگ ہے جہاں پہ فلور 13 ہے ہی نہیں. امریکہ 14 ہے. صحیح ہے. اور یا تو 12A, 12B, 12C ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہے. دیر از نو 13 فلور ان موسٹ آف دا اسکائی اسکیپرز. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہاسپٹل میں 13 نام کے وارڈز نہیں ہے. ہوٹلس میں روم نہیں ہے. تو یہ بیسکلی بلیف ہے جو توہمات یعنی کہ جو ہمارے سپرسٹیشن ہوتے ہیں. اور دوسرا ہے وہم. وہم ہمیں بہت چیزیں ہو سکتے ہیں جہاں پہ ہمارا بلیو نہ بھی ہو. تو اس چیز سے بھی ہمارا وہم ہو سکتا ہے. فار ایگزامپل آپ کو اس بات کا بلیو نہیں ہے. آپ کو ایسا لگتا ہے کسی ساس کو کہ میری بہو میرے بیٹے کو کچھ کھلا رہی ہے کھانے میں. بٹ یو آر ناٹ شیور اباؤٹ اٹ. آپ کا وہم ہے اس بات کا. صحیح ہے. اور وہم بہت ساری بیماریوں کی وجہ سے میرے سائیکوسس کی وجہ سے وہم ہوتا ہے. سکیزوفرینیا کے پیشنٹس کا وہم ہوتا ہے. اور کسی کو بیماری نہ بھی ہو تو انسیکیورٹی کی وجہ سے وہم ہوتا ہے. انسیکیورٹی وہم ٹینشن سب ڈسکس کریں گے. جو ہمارے کال ہیں السلام علیکم. جی السلام علیکم. میں سر حبیب اللہ کہاں سے بات کریں سر. میں سکھر سے بات کروں. سکھر سے بات کریں سر. کیسے آپ ٹھیک ٹھاک ہیں. جی الحمد للہ. ہلکی ہلکی ٹھنڈ شروع ہو گئی ہے. ہلکی ہلکی ٹھنڈ شروع ہو گئی ہے. ماشاء اللہ بہت اچھی. ارے ماشاء اللہ زبردست. سر کیا کہیں گے وہم کے بارے میں. اچھا وہم سے پہلے میں مطلب میں کہنا چاہتا ہوں یہ آپ کے سامنے بیٹھی ہیں میم صاحب. کیا ان کی صاحبزادی ہیں. کیا بات ہے. وعلیکم السلام. جی الحمد للہ. ڈاکٹر صحیح ہیں. جی ڈاکٹر صاحب بالکل ٹھیک ہے. اچھا تو میرا مطلب مجھے بڑی خوشی ہے جو ہے ہمارے استاد صاحب کی جو صاحبزادی بیٹھی ہیں آپ کے لیے. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آپ نے کال کی. تھینک یو سو مچ. اس کی میں نے دو کال کی ہیں ماشاء اللہ. میری پوسٹنگ کے لیے آج کل سکھر صاحب. ہائے آپ کال کٹ گئی. آپ کورسز وغیرہ جو بھی آپ نے کر لیے بہت بہت مبارک ہو آپ کو بلا صاحب. لیکن آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے وہم. وہم آپ کو سب سے زیادہ کس چیز کا رہتا ہے. اس لکھے اس پہ دیجیے بھیجیے 7662 پہ. اور میں ان سے پوچھوں گی آپ نے کہا کہ آخر آپ نے کہا تھا ڈپریشن کی وجہ سے یا انسیکیورٹی کی وجہ سے. سیکورٹی کی وجہ سے. سیکورٹی آپ کو ہوتی چیزوں سے کہ یار میں کمپٹیشن ہے یہ دیکھیں. میں آپ کو بتا دوں تو ہم سپرسٹیشن جو ہے اور وہم ہے. سپرسٹیشن کی جو کہہ دیتے ہیں نا برتھ جس کی پیدائش ہے وہ دو تین طریقوں سے ہوئی ہے. لیکن اگر ہم کہیں تو ان لوگوں نے کی فار ایگزامپل آپ درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اور کسی کا صبح اٹھا تو وہ شخص مر گیا. اور دیکھتا ہے پرانے زمانے میں گاؤں میں لوگ درخت کے نیچے ہی سویا کرتے تھے. صحیح ہے. تو انہوں نے وہ چیز جس کا کوئی لاجیکل ریزن نہ ہو. ہاں ٹھیک ہے. تو انہوں نے ایک نکالا کہ بھائی جو درخت کے نیچے سوئے گا وہ مر جائے گا اس پہ سایہ آ جائے گا کچھ برا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. دو اس میں ایک سائنٹیفک لاجیکل ریزن ہے. صحیح ہے کہ رات کو درختوں کے نیچے نہیں جانا چاہیے. لاجیکل سائنٹیفک ریزن ہے. لیکن جب تک آپ کے ذہن کو لاجیکل سائنٹیفک ریزن نہیں پتا ہو تب تک یہ آپ کی توہمات میں شامل ہوگا. بتاؤ اگر توہمات میں چاہے اس کا لاجیکل سائنٹیفک ریزن ہے. جب تک آپ کے مائنڈ کو آپ کی ریالٹی کو نہیں پتا تب تک یہ توہمات ہے سپرسٹیشن ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سپرسٹیشن کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ کو کوئی بیماری ہو کوئی کسی کی انسیکیورٹی ہو. سپرسٹیشن بیسکلی ایک تو ہمارے کہتے ہیں آبا اجداد سے ہمارے اندر آیا سسٹر سے آیا ہمارے. کہ ہمارے میری دادی فار ایگزامپل کہتی تھی پیر لگا ہماری. اچھا پیر لگی تمہاری والدہ کے پیٹ میں درد ہوگا.
मैं तो बदतमीज जी का सुना है कि आप पैर नहीं हिलाते थे, क्योंकि अब आपकी दर्द आपको रोकना चाहते थे पाँव हिलाने से, तो मैंने मेरे अंदर एक बिलीव डाल दिया कि पाँव हिलाओगी तो माँ के पेट में दर्द होगा, माँ के पेट में दर्द होगा। अब कहीं माँ से आप दर्द हुआ तो बंदा बदतमीज से पाँव हिलाते हिला, हेलो बिलासुद हाँ हुआ है जागी से, अस्सलाम वालेकुम हुआ, वालेकुम अस्सलाम, कैसे मिजाज है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, करम है मालिक का, करम है मालिक का, क्या सारे आपके बात रह गई, मैंने सुबह हमारा तैयार हो रहे, अरे दुपट्टा उनके साइड पर रखा था तो हमारे बार बार बन रहे, अरे ग्रीन घड़ी ना पूछ कर रही है, मैं ये सोच रही हूँ कि आपने ग्रीन घड़ी किससे मैसेज देते थे कि मैं कहा दुपट्टा देखो मेरा उसने घर माया बहन जो है ना वो शक है, शक है। और सेकेंडली बहन जो पैर हिलाने का, मेरे अपने नाना इस चीज को कहते थे कि जी पैर हिलाए तो आपका दिमाग तेज काम कर रहा होता है ना, तो उसमें ये चीजें असल में हम लोग इन चीजों में इतना पढ़ रहे हैं ना कि हर चीज को वहम और शक को लेके चलते सही कह रही है, तो ये काली बिल्ली अब कितनी काली बिल्लियां हैं आपने सबको खत्म तो नहीं कर देना ना, वेरी ट्रू वेरी ट्रू, इसके लिए सिर्फ दिल में अल्लाह का नाम ले और जहाँ आपको थोड़ा सा वहम शक शरीर पड़े बेशक बात की है, आपको मेरी तरफ से हमारे सुबह से लेकर एक माँ घुमा, बस ये मेरी दुआ है सबके लिए कि वह मशक से निकले बिल्कुल, काफी बीमारियों से काफी परेशानियों से निकल जाएंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। आप जरा फोन कीजिएगा, आपका एड्रेस लेते हैं हम, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छी बात की आपने कि आप परेशान हो, अल्लाह का नाम है दृश्य पड़े अब कहें हो गया टेंशन नहीं। अरे वाह बताओ एक मेरा सवाल है, क्या वाकई वहम कभी सच होता है? अच्छा वहम सच होता है, बंदे कहा था कि इसका जवाब में बाद अभी गई थी, काली बिल्ली रास्ता काटती है, काली का सुबह वहम है ठीक है चली गया, दो दो काली बिल्ली कितने भी बार दबा पता नहीं, चलो रास्ता काट गया आपका, अब आपको शायद बचपन में आपकी माँ ने आपके बाप ने बचपन में कहा कि काली बिल्ली जब भी रास्ता काटेगी दादी में तो तुम्हारे साथ कुछ बुरा होगा, हाँ ये रास्ता बदल देना, रास्ता बदल देना, साथ को तुम पीछे चले जाना, ये भी जाओ फिर वापस जाओ, ठीक है। अब ये एक आपने बिलीव आपको बचपन में जहन में डाल दिया, ठीक है, फिर हो सकता है कि बचपन में आपको काली बिल्ली रास्ता काटा आप बुर गए तो जख्म लग गया, अब वो बिलीव स्ट्रांग हो गया क्योंकि उस पर एक्सपीरियंस आ गया, बिलीव से एक्सपीरियंस आया तो अब वो आपकी रियलिटी बन गया, ठीक है, पहले तो बिलीव तो किसी ने कहा फिर आपने एक्सपीरियंस किया तो आपकी रियलिटी बन गया, ठीक है। अब जब आप फॉर एग्जाम्पल मोटरसाइकिल पे जा रहे हैं, अक्सर मोटरसाइकिल वाले सभी होते हैं, मोटरसाइकिल पे आप जा रहे हैं और सामने से काली बिल्ली रास्ता काटा, अब काली बिल्ली का कसूर नहीं है ना, काली बिल्ली की बैड लक है ना, वो आपके लिए कुछ कोई मनुष्यत लाई है, हुआ ये कि आपके माइंड में बचपन की पिक्चर आई कि मेरी दादी ये कहा करती थी, मेरे वालिद ये कहा करते थे, वो एक फाइल आगे फाइल खुल गई, आगे आ गई फ्रंट ऑफ द माइंड आ गया, अब ये फ्रंट ये नहीं है, हम जब दिखा फ्रंट ऑफ द माइंड आ गया, सामने आ गई, सामने आ गई, फोल्डर जो थे ना कंप्यूटर पे एक फोल्डर खुल गया, भी देते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको कहा है कि मेरा एक्सपीरियंस है, मैं गिरा था बचपन में, सही, एंड आई एम इट्स माई श्योरिटी कि जो शख्स के अंदर ये बिलीव और एक्सपीरियंस हुआ है, अगर उसके सामने से काली बिल्ली गई और उसको रजिस्टर किया उस काली बिल्ली को अपने घर में, तो या तो वो गिरेगा या तो सर कुछ बुरा होगा, क्योंकि वो फिर यही सोचता रहेगा, मतलब क्या आने वाला है, माइंड माइंड कैमरा कर लिया है, वैसे कॉल कर रही है। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम माया, कैसी है, वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप, अल्लाह का शुक्र है आपको, आपकी समा टीवी को वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम, सवाल का तो एक ही जवाब है कि वहम का कोई इलाज नहीं है ना, अकील लुकमान के वाइफ और अल्लाह ताला ने भी ये फरमाया जैसा दुआ करोगे वैसे ही होगा, सही ये होता है कि जैसे जिंदगी में कोई हादसा अचानक एकदम हादसा हो जाए, शॉक लगे किसी किस्म का, वो कैफियत से उस कैफियत से इंसान बहुत देर में निकलता है, सही कह रही है, ठीक है ना, वो शॉक जो है ना वो इंसान को जब कभी वो ऐसी कैफियत से दोबारा पहुंचा होता है तो वो कुछ ना पता यकीन हो जाएगा, बेहतर ये कि अल्लाह के ऊपर छोड़ दे इंसान, कुछ भी होता है जैसा, वही वाली बात फिर दोबारा कहूंगी कि जैसा घुमा करोगे, अल्लाह ताला ने कहा कि जैसा घुमा करोगे वैसा घुमा करोगे, इसलिए कहते हैं नियत अच्छी रखो हमेशा, अपना घुमा अच्छा रखें, एब्सोल्युटली मैम, प्लीज काली बिल्ली के सामने लगे हमको तो बेचारे इसका क्या, मैंने भी शुरू में यही बात की, मैंने काली बिल्ली बेचारी परेशान घूम रही है, अल्लाह सुबह से कौन गुजर गया मेरे सामने, प्लीज नंबर लिखिएगा और उनको प्लीज हमारी तरफ से छोटा सा प्यार से तोहफा जो हमारा मांग है उसका छोटे सा प्राइस जरूर भेजिएगा, आप लोग की मोहब्बत है कि आप लोग की हिम्मत है कि आप लोग फूल उठा के कौन मिलाते हैं सुबह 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 हिम्मत है तो बर्दाश्त करते हैं, कटर बटर बोल रहे होते ना। अच्छा क्या मुझे बात बताओ उसकी किस हद तक जा सकता है सुपरस्टिशन, कि मैं अगर बिल्कुल कहते हैं कि भाई
अल्लाह आपका भला करे कि आपका वजूद पे जो दर्ज है, ठीक है, तो आपका सफर सफर पे जाने वाले हैं, ठीक है। आपका वजूद इतना इंटेंस ही है, इतना इंटेंस है, और इनफैक्ट ये आपको आपकी डे टू डे लाइफ में, आपकी शादियों में आपको नजर आएगा कि आपने देखा होगा चावल से बन रहा है, सीट के नीचे आपने दिया जलाया है, ये सारी रसूमात पुराने कल्चर से आई है। काफी सुपरस्टिशन भी है उनके अंदर, लड़का लड़की से एक नजाकत लाने के लिए लड़का लड़की से पहले, मतलब शादी से पहले ना मिले कुछ अरसा, तो इसका मतलब ये नहीं कि अगर किसी अर्जेंसी के तहत मिल गया तो लड़के का इंतकाल हो जाएगा या लड़की मर जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होता, बट ये हमारे बिलीव है। और जब भी आपका बिलीव होता है तो ये आपका माइंड मेक श्योर करता है कि आपका माइंड बेसिकली अगेन नहीं वाली बात है, सबसे अच्छा दोस्त भी आपका सबसे बड़ा दुश्मन दिया। अब वो ये करता है कि आपका जो बिलीव है, अब फॉर एग्जाम्पल वो शख्स को उसकी माँ ने या उसकी दादी ने जिससे उसको बहुत प्यार होगा उसने लेसन दिया, काली भी रास्ता काटेगी तो बुरा होगा, एक्सपीरियंस हुआ, रियलिटी बन गई। अब माइंड ने एक चीज आपकी प्रोटेक्शन के लिए रख ली कि अब जब भी काली बिल्ली सामने से, उसको तो नहीं पता ना, माइंड अपना माइंड नहीं है, तो माइंड ने एक चीज रख ली, अब जब भी काली तो आपका माइंड आपको प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेगा। इट्स योर माइंड दैट्स क्रिएटिंग ऑल द रियलिटी। दिमाग है कर रहे थे तुम्हारे साथ, एक और कर रहे हैं, नाम क्या है? आमना कराची से, ऐसा हो रुकम आमना। अस्सलाम वालेकुम माया, मेरा नाम आमना इनाम है और मैं कराची से बात कर रही हूँ। आमना इनाम, बहुत शुक्रिया कॉल करने का, क्या कहेंगे आमना? यार अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं बहुत परेशान हूँ यार, मेरी बहन है उसकी उम्र 21 साल है, उसको ना बहुत ज्यादा वो रहन की बीमारी है, मतलब वो बहुत हाथ होती है और मतलब दिक्कत में अगर उसको बैठ गया तो वहाँ बैठती है, इस तरह की बीमारी है, हमने बहुत परेशान। आमना एक चीज बताइएगा कि क्या उनको गंदगी का होता है कि बहुत ज्यादा साफ रहने की आदत है उनको, कि वो कोई टच कर दे उनको तो ऐसा लगता है पूरी गंदी हो गई है? हाँ मतलब वो जैसे बाहर निकलेगी तो कपड़े ड्रेस पहन के बाहर निकलेगी और वो कपड़ा पहन के फिर अंदर कमरे में बैठी और कपड़ा उतार लेगी। ठीक है, उनके हाथ धोने की ड्यूरेशन क्या है? बहुत देर तक है, मतलब आई गेस 15-20 मिनट तक होती रहती है वो। अच्छा ठीक है ठीक है, मैं इसको ऑर्डर जा रही हूँ, वॉशरूम जाती है, नहाने जाती है तो नहाने के लिए निकलेगी तो 1-1.5-2 घंटा लगा देगी। ठीक है ठीक है ठीक है, थैंक यू आमना, अल्लाह करे आपकी बहन जल्द से जल्द जो है बिल्कुल इंशाल्लाह। कंपल्सिव डिसऑर्डर, इट्स कॉल्ड ओसीडी, ठीक है, इसके अंदर इंसान को अक्सर हमारे जो कल्चर है, इस्लामिक कल्चर में हमारा जो रिलीजन है, वैसे तो यह दुनिया में हर जगह होता है, हर किसी रिलीजन में होता है, हर किसी चीज में होता है, लेकिन हमारे कल्चर में अक्सर सफाई के साथ ही होता है बिकॉज ऑफ वजू एंड नमाज, उससे उसको अगर हम लें तो अक्सर हमारे कल्चर में अगर आप देखेंगे तो ये अक्सर सफाई के साथ रिलेटेड होता है। ठीक है, बाकी जगहों पर ताले का ओसीडी होता है कि आपने ताला लगा लिया लेकिन बार बार जाके चेक कर आपका घर लॉक है। ठीक है, लॉक है। अब इनको जो है बेसिकली ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है, ये सफाई से है कि इनका बार बार हाथ धोती रहेंगी है या ये बहुत देर बाथरूम में लगाएंगी। अच्छा, हाथ तो बार बार धोने का मुझे भी प्रॉब्लम है नहीं, लेकिन ऐसा होता है आप हाथ धो रही है लेकिन यार बेटिंग सेट 15 मिनट्स है, 1 आवर टू आवर्स टू मच 15-20 मिनट्स है, डेढ़ से 2 घंटे That's not normal. लेकिन बार बार हाथ धो तो ठीक है ना, ठीक है, लेकिन एक ही कंटिन्यूस आप बार बार आप ऑब्सेस्ड हो गए आप हाथ धोने से, ऑब्सेस्ड बाय वॉशिंग योर हैंड्स, बट शी इज ऑब्सेस्ड हाउ कि 15 मिनट तक हाथ धो रही है। अब जैसे उनका पलंग पे आके बैठेगा तो रुक जाएंगी, बार बार कपड़े चेंज करेंगी, अब उनको ये कि कोई भी उनको हाथ लगाएगा तो वो गंदी हो जाएंगी। ठीक है, अब बेटा एक पेशेंट थी बहुत पहले ही उनका हमने जैसे हम इसका जवाब इस ब्रेक के बाद ले लें, ज्यादा से पेशेंट भी थी उसका भी कंटिन्यू करते हैं। हाउ कैन वी सॉल्व दिस, ये बहन का इलाज क्या करना चाहिए, खुद आप कैसे अपने आप को बेहतर कर सकते हैं और एज अ पर्सन एज एन इंडिविजुअल कैसे खातिन को क्या क्या वहम है। एक खातून ने लिखा कि मुझे डर है, मेरे वहम है कि मेरे शौहर की मोहब्बत मेरे लिए कम ना हो जाए और कहीं मैं छोड़ के चले जाए, ये भी उनको वहम है। खुदा सारे वक्त की बार हमारे साथ ऑडियंस भी होगी, स्टे विद अस, आपके कॉल्स का रहेगा इंतजार रहेगा हमारे साथ। हाँ साहब, हमारे सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया, डिजाइन ने मुझे कुछ और कहा था लेकिन चौक क्या हो, मैं कॉल कर सकते हैं 0007-7262 पे कॉल कीजिए, इंटरनेशनल कॉल के लिए हमारा नंबर है 0092-213227-0845। हाँ साहब, आज जो हम जिस मुद्दे पे और जिस मसले को लेकर डिस्कस कर रहे हैं उसका अमूमन कहते हैं कि कोई इलाज नहीं है। कहा जाता है पिछले रकबों में कि हकीम लुकमान ने भी यही फरमाया, मियां वहम का इलाज नहीं है। और अब हमारे लाइव ऑडियंस आ चुकी है, अरुज हमारे साथ है, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? ठीक है, थैंक यू सो मच आने का, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने वक्त निकाला अपनी जिंदगी में, आप लोग समझते हैं कि आप लोगों के लिए इतनी इंपॉर्टेंस है इस शो की, आप लोग आए, थैंक यू सो मच। आवाज आइए खुश रहिए। आज हम बहन को लेकर डिस्कशन करेंगे,
पूछूंगी मैं अपनी तमाम खवातीन से, क्योंकि इस वक्त मेरे पास एक बहुत सीनियर सिटीजन भी मौजूद है, एक मेरे बुजुर्ग मौजूद है यहाँ पर, उन्होंने पूरी जिंदगी गुजारी है, उन्होंने जिंदगी में कब कैसे वहम किया, उस वक्त उन्होंने बच्चों को अपने सामने लोगों को क्या जवाब दिया, आज अपनी नस्ल को क्या उसमें जवाब देती हैं। यंग यूथ से भी हमारे ताल्लुक के लिए लड़कियां हैं इस वक्त हमारे साथ,